बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों मेरे YouTube चैनल में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें आयुर्वेद के विषय में, आयुर्वेदिक मेडिसिन्स के विषय में आपको बताया जाएगा, ताकि सामान्य जनमानस को भी आयुर्वेद के विषय में नई नई जानकारियाँ हों। और यह वीडियो दोस्तों केवल एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है। इससे जानकारी बढ़ेगी। और लेकिन आप अगर औषधियों का प्रयोग करते हैं, आयुर्वेदिक औषधियों का प्रयोग करते हैं तो और शीतोपलाद चूर्ण के बारे में बताना यह है कि शीतोपलाद चूर्ण का स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी औषधि है दोस्तों। शीतोपलाद चूर्ण में मिश्री, बंसलोचन, छोटी इलायची आदि औषधियाँ होती हैं। तो यह काश स्वास्थ्य के लिए बड़े लोगों और छोटे बच्चों को भी दिया जा सकता है। इसको 2 ग्राम की मात्रा में शहद में मिला के सेवन कराएं। इससे काश में बहुत ही फायदा। बिगड़े जुखाम में भी कई बार इसको यूज़ करते हैं। बिगड़े जुखाम में भी अच्छा रिस्पॉन्स इसका है दोस्तों। और सकते हैं औषधि का सेवन करने से कई बार जुखाम रुक जाता है। जुखाम रुकने की वजह से कास की उत्पत्ति हो जाती है। कास का मतलब खांसी शुरू हो जाती है दोस्तों। तो उस खांसी को रोकने के लिए शीतोपलाद चूर्ण बहुत ही अच्छा फ़ायदा करता है दोस्तों। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है इसका। अगर आप इसको शरबत बनफशा के साथ लेते हैं तो बहुत ही अच्छा लाभ होता है लोगों को। ऐसा मेरा अनुभव है। ये दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अगर